ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਸਵੇਰ ਸਵੇਰ ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰੀ, ਉਸ ਘਟਨਾ ਤੋਂ ਸਾਰੀਆਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ, ਸਾਰਾ ਹੀ ਸੰਯੁਕਤ ਮੋਰਚਾ ਦੁੱਖ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਸ ਘਟਨਾ ਦਾ। ਉਸ ਘਟਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਘਟਨਾ ਜਿਹੜੀ ਘਟੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਉਹਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਧਾਰਮਿਕ ਗ੍ਰੰਥ ਦੇ ਬੇਅਦਬੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਉਹ ਬੇਅਦਬੀ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਘਟਨਾ ਘਟੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇੱਕ ਧਾਰਮਿਕ ਮੈਟਰ ਹੈ। ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚਾ ਤਿੰਨ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਨੂੰ ਲੜ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ, ਉਸ ਘਟਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸੰਬੰਧ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹਾਂ, ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਗੱਲ ਕਿ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਇਸ ਘਟਨਾ ਦੇ ਮਗਰ ਸ਼ੜਯੰਤਰ ਏਜੰਸੀਆਂ ਦੀ ਕੋਈ ਚਾਲ ਇਹ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਉੱਥੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੀਆਂ, ਉਹ ਇਹ ਗੱਲਬਾਤ ਸਾਨੂੰ ਜੋ ਲੱਗੀ ਹੈ ਉਹ ਲੱਗੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਸੰਯੁਕਤ ਮੋਰਚਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਮਤਲਬ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸੇ ਧਾਰਮਿਕ ਗ੍ਰੰਥ ਜਾਂ ਧਾਰਮਿਕ ਚਿੰਨ੍ਹ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਹੋਣਾ ਵੀ ਨਿੰਦਣਯੋਗ ਹੈ, ਔਰ ਕਿਸੇ ਵਿਅਕਤੀ ਦੀ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਮਰਡਰ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਵੀ ਮਤਲਬ ਮੋਰਚਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦਾ, ਉਹ ਵੀ ਮਤਲਬ ਨਿੰਦਣਯੋਗ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਇਹਦੀ ਮਤਲਬ ਨਿੰਦਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਬਾਕੀ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹਦਾ ਸ਼ੜਯੰਤਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਮਗਰ ਪਿੱਛੇ ਕੀ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਇਹ ਵਾਪਰੀ ਘਟਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਘਟਨਾਵਾਂ ਵਾਪਰਦੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਹੁੰਦਾ ਆ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਕੁਛ ਦੇ ਮਗਰ ਕੀ ਹੈ, ਉਸ ਗੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਅਸੀਂ ਮੰਗ ਕਰਾਂਗੇ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ, ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਤੋਂ, ਕਿ ਇਹਦੀ ਗੰਭੀਰਤਾ ਨਾਲ ਡੂੰਘਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਚ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਇਹ ਸ਼ੜਯੰਤਰ ਦੇ ਮਗਰ ਕੀ ਹੈ, ਔਰ ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਇਹ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰੀ ਹੈ, ਸ਼ੜਯੰਤਰ ਦੀ ਜਾਂਚ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਮਰਡਰ ਦੀ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਂਚ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਕਾਰਵਾਈ ਦੀ ਮਤਲਬ ਮੋਰਚਾ ਮੰਗ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਸਾਡਾ ਮਤਲਬ ਹੈ। ਕੋਈ ਹੋਰ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ? ਦੇਖੋ, ਹਜੇ ਸਾਡੇ ਧਿਆਨ 'ਚ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਕਲੀਅਰ ਕਰਦਿਆਂ, ਮੈਂ ਇਹ ਕਲੀਅਰ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰਦਿਆਂ ਗੱਲ ਕਿ ਜਿਸ ਵਿਅਕਤੀ ਦਾ ਇਹ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰੀ ਹੈ, ਜਿਹਦਾ ਮਰਡਰ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਹੋਇਆ ਹੈ, ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਨੇ। ਲਖਵੀਰ ਸਿੰਘ ਹੈ ਸਾਡੇ, ਉਹ ਵੀਰ ਦਾ ਨਾਂ, ਪੁੱਤਰ ਦਰਸ਼ਨ ਸਿੰਘ, ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਤੋਂ ਨੇ ਇਹ, ਤਾਂ ਪਿੰਡ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਚੀਮਾ ਕਲਾਂ, ਇਹ ਉੱਥੋਂ ਨੇ। ਔਰ ਇਹ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਇਹ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਸੰਗਠਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਮਤਲਬ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕੁਛ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੀ ਮਤਲਬ ਬਾਣਾ ਪਹਿਣ ਕੇ ਮਤਲਬ ਉਹ ਵਿਚਰਦੇ ਸੀ। ਦੇਖੋ, ਇਹ ਸਵਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਤਕੜਾ ਹੈ, ਵੱਡਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ 'ਚ ਬੜਾ ਕਲੀਅਰ ਹੈ ਗੱਲ ਇਹ ਸਾਡੀ ਕਿ ਇਹ ਇੱਕ ਧਾਰਮਿਕ ਇਸ਼ੂ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸ ਮੋਰਚੇ ਨੂੰ। ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਘਟਨਾ ਘਟਣੀ ਔਰ ਇੱਥੇ ਗ੍ਰੰਥ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਹੋਣੀ, ਉਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਉਹ ਸਾਰਾ ਇੱਕ ਸ਼ੜਯੰਤਰ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਮਤਲਬ ਜਾਂਚ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਨਹੀਂ, ਬੈਠਣ ਨੂੰ, ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਬੈਠਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵੇਲੇ ਇਹ ਮੋਰਚਾ ਵਰਲਡ ਲੈਵਲ ਦਾ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਜਥੇਬੰਦੀ ਬੈਠੀ ਹੈ, ਹਰ ਵਿਚਾਰਧਾਰਾ ਦੇ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਵੀ ਬੈਠੀਆਂ ਨੇ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲੰਗਰ ਲਾ ਕੇ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਸਲਿਮ ਧਰਮ ਆਪਣਾ ਧਰਮ ਦੇ ਲੋਕ ਵੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਤਲਬ ਇੱਥੋਂ ਤੀਕਰ ਆ ਕਿ ਰੋਜ਼ੇ ਇੱਥੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੇ ਖੋਲ੍ਹੇ ਆਪਦੇ, ਹਿੰਦੂਆਂ ਨੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇੱਥੇ ਕੀਤੇ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਵੜ ਯਾਤਰਾ ਆਈ ਔਰ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਕਿਸਾਨ, ਬਜ਼ੁਰਗ ਕਿਸਾਨ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਉਸ ਜਲ ਨਾਲ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਜਲ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਚਰਨ ਧੋਏ।
तो इस करके ये सारे लोग बैठे ने इस मोर्चा, ये दुनिया का मोर्चा, सारे संसार का मोर्चा बनया हो किसी एक नाल नहीं जुड़ा जा सकता। धन्यवाद जी, सौरभ शुक्ला एनडीटीवी से। जो वीडियोस वायरल हैं सोशल मीडिया पे, उसमें दिख रहा है कि जो जिनकी डेथ हुई है वो तड़प रहे हैं, उन बिखरा हुआ है, उनसे सवाल कर रहे हैं वहाँ पे निहंग से। ऐसा क्या मजबूरी थी कि वहाँ पर इतने सारे किसान रहते हैं हमेशा, क्या मजबूरी थी कि उसको उस वक्त डॉक्टर के पास नहीं ले जाया गया? क्या इसमें भी कोई षड्यंत्र था? सरे आम इसे कहते हैं कोल्ड ब्लडेड मदर, मर्डर हिंदी में। अभी अगर आपको लगता है अभी षड्यंत्र था तो वहां पर हजार लोग थे तो डॉक्टर के पास क्यों नहीं ले गए? उसकी जान बच सकती थी। 4 से 5 घंटे तक वो आदमी तड़पता रहा वहां पर, उस पर क्या कहना है? क्या ये भी षड्यंत्र था कि उस षड्यंत्र में हजार से ज्यादा किसान शामिल थे? आप ये कह रहे हैं सरे आम हत्या हुई उसकी? नहीं, ये क्या था? बिल्कुल इस गल नूं अगर ध्यान दे नाल असीं देखांगे तां इहनूं मर्डर होया, वो तड़फदा रहा, सारी गल आई सामने, लेकिन वो समा की सी? वो जिहड़ा समा सी उस वेले उत्थे जिहड़े उस एरिए दे विच लोग, पंचायत लोग बैठे ने, वो उत्थे गए ने, उन्होंने उस गल नूं लै गए, लेकिन वो गल पेश किस ढंग नाल कीती गई है कि एक धार्मिक ग्रंथ की बेअदबी, ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਧਾਰਮਿਕ ਭਾਵਨਾਵਾਂ ਨੂੰ ਭੜਕਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਉੱਥੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿਚਾਰਧਾਰਾਵਾਂ ਕੁਛ ਵਿਚਾਰ ਹੋਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਸੈਂਟੀਮੈਂਟ ਹੋਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਅਸੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਨਾਲ ਬਿਲਕੁਲ ਐਗਰੀ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਮਤਲਬ ਐਡਮਿਟ ਹੋਣਾ ਬਣਦਾ ਹੈ, ਬਣਦਾ ਸੀ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਸਰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਜੈਸੇ ਸਰ ਨੇ ਪੁੱਛਾ ਆਪਸੇ, ਇਤਨਾ ਬੜਾ ਮੋਰਚਾ ਆਪ ਲੋਕ ਚਲਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਸਿਰ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚਾ ਮੇਂ ਕੁਛ ਅੱਛਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਤੋ ਉਸਕੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਆਪ ਲੋਕ ਲੇਤੇ ਹੈ, बढ़ चढ़ के उसके लिए आप वीडियो को कहते हैं कि हमें कवर करो, ये देखो यहाँ हम ये कर रहे हैं, हम वो कर रहे हैं। जब कुछ खरगलत होता है तो आप लोग उसकी जिम्मेदारी से पीछे क्यों हटते हैं? क्योंकि ये जिम्मेदारी आपकी है, किसान मोर्चा है, आप लोग लगातार कहते हैं कि हमारे वॉलंटियर्स रहते हैं यहाँ से, हम लोग बाकायदा ट्रैफिक निकालते हैं, हमेशा हम लोग अच्छी चीजें कवर करते हैं। जब कुछ गलत होता है तो उसे आप लोग पल्ला क्यों झाड़ लेते हैं? नहीं, देखिए कभी भी ऐसा नहीं होता। जितने लोग वहां हैं, वॉलंटियर्स हैं, वॉलंटियर्स अपनी अपनी ड्यूटी निभा रहे हैं, कोई वो बात नहीं है। कभी आज तक 26 जनवरी की घटना घटी तो हमने जिम्मेदारी ली है ना, कहा है कि हमने लोग बुलाए थे। लेकिन ये मामला है जो, ये धार्मिक मामला है, धार्मिक मामला बनाकर हमारे आंदोलन को धार्मिक रंग देने का प्रयास करने का एक सरकार का षड्यंत्र था, जिसकी हम जांच की मांग कर रहे हैं। नहीं, मैं एक तुहानू क्लीयर कर दिया कि उन्होंने वालों गल आई सी उधरले पासों नहंग सिंह जथेबंदियों वालों कि असी समर्पित करने लिए अपने आप नू तैयार हाँ करांगे। हो सकता कर दिता हो, साढ़े तो बाद उन्होंने गल होगी, असं तो इतने मीटिंग बैठे हैं। नहीं, आने वाले समय के सारिया सिख संस्थावां, सिख समुदाय जिन्हें भी ने, उन्होंने बैठ के विचार चर्चा करके ये सारा इशू, निका जहा इशू नहीं है, सारे असं मतलब डिस्कस करांगे। सर एक और छोटा सा सवाल है, हमने देखा है सर, हम सब लोग जितने भी ज्यादा रिपोर्टर्स हैं पहले दिन से किसानों को कवर करते हैं, बात 26 नवंबर को आपके साथ आए थे पंजाब से यहाँ तक, और आपने जितनी लाठी या आंसू जैसे बोले झेले होंगे उतने हमने भी झेले, और निहंग सिखों का ये पहला मामला नहीं। अक्सर ऐसी घटनाएं होती रहती हैं, इस बार ज्यादा बढ़ गई नहीं, अक्सर मारपीट की घटनाएं होती रहती है, किसानों के साथ मारपीट घटनाएं होती रहती है। आप लोग सीधे शब्दों में निंदा क्यों नहीं करते हैं, कोई कार्रवाई क्यों नहीं करते हैं? देखिए जिनमें हमारियां 32 जथेबंदियां, निहंगों के भी जथेबंदियां 32 ने, हम इस चीज की पड़ताल करेंगे किड़ी जथेबंदी ने यह घटना वापरी, सारी को क्यों कहेंगे हम? ठीक है, उसकी पड़ताल हो जाएगी, किड़ी जथेबंदी ने काम करे उसको कहा जाएगा। ठीक है, नहीं देखो हजे तक साडे कोल नहीं आई गल, एवं वह गल करन दा कोई तुक नहीं बनदी, मीडिया के सामने असीं कहीए भी हाँ जी असीं देखिया है। हाँ, साडे कोल जदों साडा नहंग जथेबंदियां ना सुबह असीं राबता कीता, उन्होंने मिले हैं भाई ये की गल हुई, क्यों बड़ी घटना वापरी, उत्थों जो गल निकल के बाहर आई है कि सर्वलोक ग्रंथ है जिन्हों नहंग जथेबंदियां ज़्यादा मतलब प्रैफर कर दियां, वो उन्हों का ग्रंथ सीगा, उस ग्रंथ नू लैके कोई दसे, उन्होंने दसण मुताबक असीं नहीं देखिया, उन्होंने दसण मुताबक वह व्यक्ति सुबह सवक्ते वो ग्रंथ नू लैके बाहर गया, वो मगर जदों उन्होंने पता लग्या कि साडा ग्रंथ चोरी होया, उस तो बाद कुछ आदमी वो मगर पिछा करने वास्ते गए ने, और उन्होंने उस बंदे ने उन्होंने पिछे मतलब किसी
इतराज योग जगह जानी मतलब कह लो कि साफ सुथरी जगह नहीं किसी गंदी जगह के उत्ते मतलब ग्रंथ उतों उन्होंने प्राप्त किया जिद मतलब ये गल उन्होंने कहने मुताबिक है कि ग्रंथ के मंदिर की मतलब बेअदबी करने की कोशिश की। हाँ वो असं करवा रहे हैं और क्या गल थी असं सारे वलंटियर सारे साथियों ने कहा कि इन मतलब वो फुटेज है जीडिया वो सारिया पड़ताल करो पता तो लगे अपन कि ग्रंथ लेके जा रहा की लेके जा रहा कौन जा रहा किस कि आदमी है जो लेके जा रहा देखो असी समुचे देश के किसानों अपील करांगे कि एक आदमी जिसका मर्डर हुंदा है ये पिछले कुछ समय तो उस ही जथेबंदी उस ही नैंग सिंह सिंह की जथेबंदी के कुछ दिनों तो रह रहा है तो यह मतलब उन्होंने इंटरनल मामला भी मनना पेगा सानू कि ना कि समझना पेगा कि की गल है। असी समुचे किसान वीरां समुचे देश दे हिंदू मुस्लिम सारे भाईचारे ने कहांगे कि इहनू कृपा करके एक धार्मिक मसले नू लैके ये कम हो गया किसान अंदोलन का कम है किसानी की लड़ाई लड़ रहे हैं सारे आपका ध्यान ये फोकस करो ये फोकस रखो ताकि अपनी जिहड़ी लड़ाई है किसानों के तीन काले कानूनों रद्द कराने की लड़ाई है वो लड़ाई में असं मतलब जित सके। नहीं असी मंग कर ली है वो कि भी असी इन्होंने उत्ते मतलब जी बनती है कार्रवाई अभी सहयोग करा एफ आई आर लॉज हो चुकी है ऑलरेडी। नहीं ये जथे नहंग सिंह जथेबंदियों हजे खुल के जथेबंदियों सारिया जथेबंदियों की मीटिंग नहीं लेकिन साड़ी कुछ बंदियां दी सुबह सख्त जिस वेले दी इंसीडेंट है उस वेले हुई सी और उन्होंने सानू मतलब एक कहा है कि भी असी मतलब आप मतलब बंद सरकार सानू कोई दिक्कत नहीं है असी पुलिस को बंद दे देंगे। देखो गल है इन तुरंत ही कह देना कि साजिश हो सकती है अजे तक साढ़े कोई प्रूफ नहीं प्रूफ तो बगैर मैं कोई गल कह ये फिर ठीक नहीं होगी गल प्रूफ आएगा जरूर कहे उत्थे पब्लिक के जड़िया गल् आई ने कि वो तुम जी कि वीडियो की गल कर रहे हो कि लोग वीडियो बना रहे मैं नहीं सी उत्थे भावें जी किसी ने बनाई भी है और उस आदमी तो जो सवाल पूछे जा रहे थे उस आदमी ने यह गल् कुछ मेरे को जी गांह की गांह गल आई है ये पक्का सबूत नहीं है मैं फिर प्रेस के उत्ते कह दिया कि ये मतलब मैं इन पक्का प्रूफ नहीं कहता लेकिन जिस तरह की लोगों ने गल करी है वो ये कि उस आदमी ने यह गल कही है कि सानू भी आदमियों किसी वालों भेजा गया 30-30 हज़ार रुपया सानू दिता गया भी आदमी ने जिन्हों 30-30 हज़ार रुपया दिता गया इतने इस मोर्चे के कुछ कर उस पर हजे तक मेरे कोई वीडियो नहीं है मैं मतलब उस गल जस्टिफाई नहीं कर सकता।